तो ये है बॉश कंपनी के 6.5 kg की फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। तो इसमें मैं आपको बेडशीट वॉश कर दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा इसके क्या क्या खास फीचर्स हैं और ये कैसे वर्क करती है। तो अगर आप भी ये वॉशिंग मशीन परचेज करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप इस वॉशिंग मशीन को अमेजोन से परचेज करते हैं तो ये आपको पड़ेगी 15,000 रुपीज की। तो अभी ये बेडशीट कैलकुलेट कर रही है कि इसको कितना वाटर चाहिए इसको वॉश करने के लिए, तो ये भी आपको बता देगी। तो यहाँ पर अभी आप एलईडी लाइट में देख रहे होंगे 75 लिखा रहा है। इसका मतलब है कि ये 75 मिनट्स मांग रहा है इस बेडशीट को वॉश करने के लिए, क्योंकि ये काफी ज्यादा मोटे कपड़े की है, इसलिए इसको वॉश करने में काफी ज्यादा टाइम लगता है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर आपकी फैमिली में 4 से 5 लोग रहते हैं तो ये वॉशिंग मशीन आपके लिए परफेक्ट है। तो अभी आपकी बेडशीट धुल रही है और जब तक ये धुलती है मैं आपको इसके कुछ और फीचर्स बता देता हूँ। तो इस वॉशिंग मशीन में आपको 8 डिस्टिंक्ट वाटर प्रोग्राम्स दिए गए हैं और 8 वाटर लेवल्स दिए गए हैं और यहाँ पर आपको 680 आरपीएम स्पीड दी गई है। और इसके अलावा ये वॉशिंग मशीन कपड़े धोते हुए काफी ज्यादा कम नॉइज कर रहा है, तो शोर बहुत कम कर रहा है एज कम्पेयर टू अदर वॉशिंग मशीन्स। तो यहाँ पर हमारी जो बेडशीट्स है वो धुल चुकी है बिना किसी मेहनत के, और यहाँ पर अगर इसको पकड़ेंगे तो काफी ज्यादा ड्राई लग रहे हैं, तो बेडशीट जो है वो काफी ज्यादा सूखी निकली है। तो अगर आपको भी ये वॉशिंग मशीन परचेज करनी हो तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाकर वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।